क्या तुमने सोचा कि जब भी हम किसी को उबास लेते देखते हैं तो हमें क्यों उबास आने लगती है? ये रिश्ता क्या कहलाता है? तो देखो, पहले तो साइंटिस्टों ने बोला कि ये बड़ी सिंपल सी चीज है। हम इंसान बंदरों से बने। आप बंदर के दिमाग में स्पेशल मिरर न्यूरॉन्स होते हैं जो उनसे नकल करवाते हैं। तुमने भी देखा होगा कि बंदर नकल करते हैं, और यही चीज एवोल्यूशन के साथ हमारे अंदर भी आ गई। हमारे दिमाग में भी मिरर न्यूरॉन्स होते हैं, और ये चीज सिर्फ उबासी पे काम नहीं करती। जब हम किसी को हंसता हुआ देखते तो हम भी हंसने लगते हैं, इमोशनल देखते तो हम भी इमोशनल हो जाते हैं, पर फिर भी दूसरों को देखकर हमें क्यों उबास आने लगती है, इसका पक्का कारण आज तक नहीं मिल पाया।